Welcome our valuable watcher. You are in right place. Every type of technology is here. Do not forget to subscribe to Tech with Aaryan YouTube channel. Happy watching. Subscribe our channel by clicking the subscribe button. If you are Android user, click the bell icon for know more about our latest updates. दोस्तों, एक्सेसिबल रिंगटोन मेकर मार्केट में बहुत कम है, तो हमारे टॉकबैक यूज़र के लिए बहुत प्रॉब्लम आती है जब हम कोई रिंगटोन क्रिएट करना चाहते हो। तो आज का ये वीडियो हमारा इसी टॉपिक के ऊपर है कि एक एप्लीकेशन है जिसका प्राइस है 250 रुपीज़, जो कि मिल रही है आपको बिल्कुल फ्री यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के लिंक से। तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जो एक ड्राइव के फोल्डर की होगी, उसमें ये एप्लीकेशन भी है और बहुत सारी पेड एप्लीकेशन फ्री में वहाँ पर है, तो आप वो ले सकते हो। इस एप्लीकेशन का नाम है रिंगटोन मेकर प्रो। बट गाइस, केवल ये रिंगटोन मेकर नहीं है, कुछ यूनिक भी है, यानी कि इसमें कुछ और भी है, और वो क्या है वो आपको आगे वीडियो में पता चल ही जाएगा। तो आप ये वीडियो आगे देखते रहिए, आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। और दोस्तों, अगर आप हमारी दूसरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप मुझे सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करना चाहते हैं, चाहे वो ट्विटर हो चाहे वो इंस्टाग्राम हो, तो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और आप हमारे गूगल ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे जाइए, फिर क्लिक कीजिए अप्लाई फॉर मेंबरशिप, और वहाँ पे आपको जो है मेरे अप्रूव करने के बाद आपको वहाँ पे मेरे गूगल ग्रुप के साथ आप जुड़ जाएंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि ये जो सर्विस मैं आप सबके लिए कर रहा हूँ उसका पूरा फ़ायदा उठाएंगे। और दोस्तों, आज आप सबको सॉरी कि संडे की लाइव स्ट्रीमिंग नहीं हो पाई, क्योंकि मैं थोड़ा सा बिज़ी था, इसलिए स्ट्रीमिंग भी नहीं कर पाया मैं, ठीक है। लेकिन अगले संडे 10 AM को पक्का टेक विद आर्यन में लाइव स्ट्रीमिंग आपको देखने को मिल जाएगी। और अगर इसी बात पे अगर चैनल अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब बटन तो बनता ही है। हेलो व्यूअर्स, आर्यन हियर and you're watching interesting channel called Tech with Aaryan. Tutorial start now. दोस्तों, आप सबको कॉन्ग्रेचुलेशंस, जो कि मैं कुछ टाइम पहले बोलना भूल गया था कि हम सब ने मिल के कंप्लीट कर लिए है 750 सब्सक्राइबर्स। सो आप सबको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है गाइस। सो ये कामयाबी सिर्फ मेरी नहीं है, बल्कि ये कामयाबी आप सब की है। आप सब ने अगर मेरे वीडियो को देखा नहीं होता, उस पर लाइक्स नहीं की होती, उसको शेयर नहीं किया होता, तो शायद ये चीज़ मुमकिन नहीं होती। तो दोस्तों, आई होप कि आप मुझे आगे ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे। तो इसी बात पे आप सबके लिए मेरी ओर से गिफ्ट 250 रुपीज़ की एप्लीकेशन फ्री। सो चलिए दोस्तों, हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। ठीक है, रिंगटोन मेकर पे मैंने क्लिक किया तो ये एक रिंगटोन मेकर एक बहुत अच्छी एप्लीकेशन मेरे हिसाब से है। हाँ, बट कुछ अनलेबल बटन है, लेकिन वो भी आपको मैं समझा दूंगा। तो मैं लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ, अनलेबल बटन लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ। ये पहला अनलेबल बटन है, वो है रिंगटोन का अनलेबल बटन है। ये है कॉन्टेक्ट का अनलेबल बटन, लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ। ये मैंने अनलेबल बटन यहाँ पे देखिए, तो ये है सेटिंग्स का अनलेबल बटन, ठीक है। एक और बार मैं लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ, यहाँ पर देखते हैं ये क्या है, मोर एप्स का अनलेबल बटन, ठीक है। तो यहाँ पर इतने सारे बटन है। तो दोस्तों, इतना इंटरफेस देखने के बाद हम लोग जो है अब चलते हैं सबसे पहले सेटिंग्स में। यहाँ पे सेटिंग्स में मैंने डबल टैप किया और देखते हैं कि सेटिंग्स में क्या क्या ऑप्शन है हमारे लिए। लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ मैं, नेविगेट अप बटन लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ, सेटिंग्स लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ, सेव एज अ कोलन, ठीक है। एक और बार लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ, रेट मी 5 स्टार्स लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ, शेयर टू फ्रेंड्स लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ, लेफ्ट राइट स्वाइप करता हूँ, ठीक है। इतने सारे ऑप्शन है, तो मैं इस पे नेविगेट अप बटन पे क्लिक करके बाहर आ जाता हूँ। यहाँ पे रिंगटोन पे क्लिक करते हैं, ठीक है हम लोग। तो इंटरफेस ओपन हुआ है, उसमें 3 अनलेबल बटन ऊपर है, ठीक है। पहला अनलेबल बटन है सर्च का, दूसरा अनलेबल बटन है वो है रिकॉर्ड का। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे अपनी खुद की आवाज़ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं,
और ये अनलेबल बटन है स्कैन का, यानी कि आपके डिवाइस में अगर कोई नई मतलब ऑडियो फाइल आई है तो आप यहाँ से उसको डायरेक्टली स्कैन कर पाएंगे। और मैं अनलेबल बटन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे एडिटिंग, फिर यहाँ पे मैं करता हूँ एक नॉन कॉपीराइट म्यूजिक है मेरे पास, तो उसमें हम लोग ऑपरेशन करेंगे थोड़ा बहुत। ये है व्हाट्सएप ऑडियो के अंदर पड़ा हुआ ट्यूटोरियल 2 नाम की एक एप्लीकेशन MP3 फाइल है। अगर मैं इस पर डबल टैप करूंगा तो ये डायरेक्टली यहाँ पे प्ले हो जाएगी, ठीक है। लेकिन इसके बाद देखिए हर फाइल के बाद एक ऑप्शन बटन है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसमें दिखा देता हूँ आपको क्या क्या इंटरफेस है। लेफ्ट वर्ड करता हूँ, ट्यूटोरियल 2 इसका नाम है। एडिट बटन, लेफ्ट वर्ड करता हूँ। शेयर बटन, आप यहीं से उसको डायरेक्टली शेयर कर पाएंगे। डिलीट, यहाँ पे यहीं से उसको डिलीट कर सकते हैं। एडवांस सेटिंग, आप यहाँ से एडवांस सेटिंग यूज कर सकते हैं। डिटेल इन्फो, ठीक है, उसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो आप। तो मैं एडवांस सेटिंग्स पे डबल टैप करता हूँ और ये बहुत अच्छी फाइल है। सॉरी, ये बहुत अच्छा एक फीचर है, देखते क्या है। ठीक है, सेट एज म्यूजिक, सेट एज अलार्म, सेट एज नोटिफिकेशन। अगर आप इस पे टिक लगा दोगे तो फिर यहाँ पे ओके है, ठीक है, लेफ्ट और सब कुछ मिलेगा आपको। अगर उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ डायरेक्टली आप जो है रिंगटोन को सेट कर पाएंगे, ठीक है, इसी म्यूजिक फाइल को। तो मैं बैक चला जाता हूँ, मुझे कुछ नहीं करना है। SKR music, Ridlewich area, video, Heroes now, less than unknown greater than, WhatsApp audio, tutorial 201, ठीक है, ऑप्शन में चलता हूँ और एडिट पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो ये एडिट बटन मैंने क्लिक किया एडिट पे। अब लेफ्ट राइट स्वाइप करते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास ये इंटरफेस नहीं आएगा, बट आपके पास एक इंटरफेस और आएगा, वो होगा गाइड करके, ठीक है। तो वहाँ पे आपको राइट टू लेफ्ट स्वाइप करके क्लोज बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लोज बटन पे क्लिक करोगे आपका जो वो है गाइड वो बंद हो जाएगा, ठीक है। लेकिन राइट टू लेफ्ट स्वाइप करके करेंगे तो आप जल्द से जल्द पहुँच जाएंगे वहाँ पे क्लोज पे। तो चलिए देखते हैं। पहला एक अनलेबल बटन है, वो है बैक बटन का नेविगेट बटन है। यहाँ पे फाइल का नाम शो कर रहा है tutorial2.mp3। लेफ्ट स्वाइप करते हैं। देखिए यहाँ पे म्यूजिक के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। 192 kbps की ये पूरी है और 441 हर्ट्ज है। ये अनलेबल बटन है, ये गाइड का ही बटन है, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ किस टाइप का होगा आपके पास। तो देखिए यहाँ पे जैसे आप फर्स्ट टाइम उसको ओपन करेंगे इस तरीके से आएगा, ठीक है। गाइड, only take the chosen part, remove middle, delete the chosen part, add copy, copy the chosen part and paste to the right of that part, -1 swipe left or right to see other parts of the file, -2 slide left or right to select the starting point of the selected segment, -1 swipe left or right to see other parts of the file, -3 slide left or right to select the ending point of the selected segment. User can choose where to cut by inputting the ending point of the selected segment. Unlabeled button. Try listen to result. 0.00 0%. 12 unlabeled. Close. ठीक है। यहाँ पे इतना सारा ऑप्शन है, तो ये सिखा रहे हैं आपको किस तरीके से करना है, ठीक है। आपने पूरा पढ़ लिया, मैंने भी पढ़ा थोड़ा बहुत, क्योंकि मैं गाइड को ज़्यादा पढ़ता नहीं हूँ किसी भी एप्लीकेशन की, बट यहाँ पे थोड़ा बहुत पढ़ लिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए 3 ऑप्शन है, ठीक है। रिमूव, मिडल या फिर ट्रिम या फिर होगा हमारे पास एक ऑप्शन है ऐड को भी, ठीक है। यहाँ पे आप सिलेक्ट भी कर सकते हो कोई भी चीज़ को, ठीक है। कहीं से सिलेक्ट करना है आप कर सकते हो, जहाँ से स्टार्ट किया है आपने। ये पूरा सिलेक्ट का एक मेथड अलग है, मैं आपको समझाऊंगा, कोशिश करूंगा अगर समझ में आता है तो, क्योंकि ये इंटरफेस थोड़ा सा हार्ड है इसका, ठीक है। मैं लेफ्ट वर्ड स्वाइप करता हूँ। tutorial2.mp3 MP3 4410 unlabeled start marker 0.00 end marker 14.99 unlabeled but trim। ठीक है। यहाँ पे 2 अनलेबल बटन है। पहले अनलेबल बटन पे मैंने क्लिक किया, कुछ हुआ नहीं, ठीक है। यहाँ पे कुछ खास हुआ नहीं है। और दूसरा अनलेबल बटन पे भी मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए दूसरे अनलेबल बटन पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो ये ऊपर जहाँ पे आ रहा था उसके बाद आ रहा था एंड मार्कर एंड स्टार्ट मार्कर, तो वो हट चुका है। उसके बाद ये गाइड बटन, ये दूसरा अनलेबल बटन और तीसरा अनलेबल बटन। तो मैं फिर से तीसरा अनलेबल बटन पर क्लिक करूंगा तो कुछ हुआ नहीं है। अब देखिए यहाँ पे मेन इंटरफेस अब आता है, ठीक है। ये ऊपर 3 अनलेबल बटन पे कुछ है चक्कर, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, बिकॉज ये कुछ एक्सेसिबिलिटी का यहाँ पर इस एप्लीकेशन का यहाँ पर इश्यू है थोड़ा सा। तो यहाँ पे देखिए एक अनलेबल बटन है, ये है प्रीवियस बटन।
0.00 edit box. यहाँ पे एडिट बॉक्स है 0.00, ये स्टार्ट मार्कर है। Unlabeled button. ये है नेक्स्ट बटन, Unlabeled button. ये है एंड मार्कर का प्रीवियस बटन 14.94 edit जो box. कि है 14.94। Unlabeled ये button. है एंड मार्कर का जो है नेक्स्ट बटन। Rewind button. अब रिवाइंड Play प्ले, button. ठीक है, मैं प्ले पे क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, ये म्यूजिक प्ले होना स्टार्ट हुआ मेरा। अब देखिए दोस्तों, आपको कट मर्ज कैसे करेंगे आप सबको Rewind. बताओ। Unlabeled. 14. चलिए मैं दिखा देता हूँ। 14.94 edit box. ये 14.94 के बाद देखिए Unlabeled button. मैंने कहा था कि एंड मार्कर का नेक्स्ट बटन है। ठीक है, मैं इस पर डबल टैप करता हूँ। अब 40 वो एडिट बॉक्स फिर से देखिए आप। 14.95 edit box. ठीक है, एक पॉइंट आगे बढ़ा। ठीक है, Unlabeled तो button. हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है। मुझे याद है जब मैं म्यूज़िक बनाता था, मतलब यहाँ पर जैसे रिंगटोन बनाता था पहले, तो ये प्रॉब्लम मुझे बहुत आता था। मुझे एडिट बॉक्स में बार बार जाना पड़ता था, लिखना पड़ता था। ठीक है, फिर भी मेरा मन चाहा नहीं हो पाता था। तो देखिए यहाँ पे मैं इस पर डबल टैप कर देता हूँ 10-12 बार। ये जो है नेक्स्ट बटन है एंड मार्कर का, 15.10 edit box. वो मैंने सेट कर दिया 15.10। ठीक है, Unlabeled button. अगर मैं प्रीवियस पे क्लिक करूँगा एंड मार्कर के तो देखिए 15.09 edit box. 15.09। ठीक है, वो एक पीछे चला गया। फिर से मैं आगे पे क्लिक कर देता हूँ। 15.10 edit box. Unlabeled 0.00 edit box. तो अब यही सेम इंटरफेस यहाँ पर जो है इस चीज़ का, Unlabeled button. ये एंड स्टार्ट मार्कर का। तो मैं स्टार्ट मार्कर के नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। Unlabeled ओके button. दोस्तों, तो मैंने थोड़ा इसको आगे ले लिया, 0.45 edit box. 0.45 कर दिया है। ठीक है, तो Unlabeled. Unlabeled. अब हम लोग इसको play करते हैं। Rewind. Play button. देखिए तो थोड़ा सा आगे का पार्ट कट हो गया है। Rewind. Unlabeled. और- Unlabeled. 0. Unlabeled. Add. Remove middle. यहाँ पे रिमूव मिडल ट्रिम, ये 3-4 ऑप्शन है। ठीक है, तो रिमूव मिडल पे Add क्लिक कर दीजिए। Unlabeled. Unlabeled. 50. Unlabeled. Rewind. Play. इससे कुछ खास हुआ नहीं है। ठीक है, तो ये ऊपर का पार्ट है वो अनलेबल बटन जब आप समझ पाएंगे, अगर आप पार्शियल यूज़र है तो समझ पाएंगे अनलेबल बटन। ठीक है, तो ही आपको वो समझ में आएगा कि ऊपर का पूरा क्या है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप रिंगटोन बना सकते हैं। Fast forward. Button. फास्ट फॉरवर्ड, Unlabeled. Button. अनलेबल Try बटन। listen to result. 0.00. 0%. Scene control. ठीक है, ट्राई लिसन टू रिजल्ट, अगर वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपका Zero, फाइनल try, रिजल्ट आप सुन unlabeled पाएंगे। ये है अनलेबल बटन। ठीक है, फास्ट फॉरवर्ड के बाद का अनलेबल बटन है, उस पर क्लिक करोगे तो अपना फाइनल रिजल्ट सुन पाएंगे। अब दोस्तों ये इंटरफेस मेरी समझ में अब आ गया है, तो मैं आपको समझाता हूँ Try listen to result. ये क्या है। जो हमने 15 सेकेंड हम लोगों ने Fast play. Rewind. Unlabeled. यहाँ पे select 15.1. किया। Unlabeled. Button. 0.45. ठीक है, 0.45 से 15.0 तक का हम लोगों ने सिलेक्ट कर लिया। ठीक है, यहाँ पे हम लोगों ने टाइप कर करके, उसके बाद दोस्तों उसके बाद क्या हुआ, Unlabeled. Add copy. Remove middle. मैंने रिमूव मिडल पे क्लिक किया तो हम लोगों ने जितना पार्ट सिलेक्ट किया था ना वो अब रिमूव हो गया है। ठीक है, उस म्यूजिक से। Trim. अगर आप ट्रिम पे क्लिक करोगे तो वो पार्ट जितना आपने वहाँ पे ड्यूरेशन डाली है वो ड्यूरेशन का पार्ट ट्रिम हो जाएगा। ठीक है, Remove middle. Add copy. अगर आप ऐड कॉपी पे क्लिक करोगे तो वही पार्ट कॉपी होगा और फिर से ऐड होगा। ठीक है, Unlabeled. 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 50. Unlabeled. Rewind. अब देखिए। Play. Fast forward. Play. Button. अगर आप प्ले बटन पे क्लिक करोगे तो ये आपको समझ में नहीं आएगा। Fast forward. Button. अगर आप फास्ट फॉरवर्ड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो आपका म्यूजिक है वो थोड़ा सा फॉरवर्ड हो जाएगा। Unlabeled. Button. और उसके बाद एक अनलेबल बटन है। ठीक है, ये फाइनल रिजल्ट का अनलेबल बटन है कि आपको कैसा सुनने को मिलेगा। इस पर क्लिक कीजिए आप। ठीक है, तो ये एक फाइनल रिजल्ट का बटन है, तो उसके जरिए आप समझ पाएंगे कि किस तरीके से हुआ है। 0. 14.6. Unlabeled. Button. और आखिरी का ये एप्लीकेशन का अनलेबल बटन है वो है Name. Type. Save as. सेव बटन। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए Save as colon. सेव एज अ कॉलन, Type colon. टाइप, Drop dash down menu. Ringtone. यहाँ पे टाइप आपको ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करनी होगी। जैसा कि मैं म्यूजिक सिलेक्ट कर लेता हूँ। Save button. Name. Drop dash. Name colon. नेम कॉलन, Tutorial to music. Edit box. ट्यूटोरियल टू म्यूजिक, Save button. सेव बटन। ठीक है, मैंने सेव पे क्लिक किया। Saved. Unlabeled. Button 2. Edit box. JLO Tumbo Leader Jail dash Min 3 options. Button. यहाँ पर देखिए अब बहुत सारे जो है मेरे म्यूजिक आ गए। ठीक है, Ringtone. तो Unlabeled. मैंने एक रिंगटोन तो बना ली गाइस। Unlabeled. अब- Unlabeled. Button. ये 2 अनलेबल बटन गए, Unlabeled. ये है स्कैन बटन। ठीक है, ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, तो मैं ये नहीं दिखाऊंगा। Unlabeled. Button. यहाँ पे देखिए ये है रिकॉर्ड बटन, इस पर क्लिक कीजिए। Navigate up. Button. नेविगेट अप बटन, Ringtone maker. रिंगटोन मेकर, Settings. सेटिंग्स देख लेते हैं इसमें क्या है। Navigate up. Setting. Recording quality. High open parent 44.1 kHz/32 kbps closed parent.
यहाँ पे देखिए रिकॉर्डिंग क्वालिटी है हाई, Record volume colon open bracket 0%. Seek control. Record volume colon open bracket java.lang.object at 8510 dB5. ठीक है, 0%. Seek control. रिकॉर्ड वॉल्यूम है 0, ठीक Navigate है। up. तो ये रिकॉर्डिंग के सेटिंग्स है, आप वहाँ पे चेंजेस कर सकते हो। Unlabeled button. तब देखिए सेटिंग्स के बाद अगला बटन है वो है रिकॉर्डिंग स्टार्ट बटन 00:00. 00:00। Unlabeled. तो मैं इस पर क्लिक Unlabeled करूँगा। button. अब देखिए मेरा रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। बट अभी आपको सुनाई नहीं देगा कुछ भी, क्योंकि मेरा जो माइक्रोफोन है वो मेरे जो स्क्रीन रिकॉर्डर है उसने अपने मतलब कंट्रोल में ले रखा है, तो अब कुछ भी रिकॉर्डिंग नहीं होगा, ठीक है। जैसे ही आप वापस उस वन लेवल बटन पे क्लिक करोगे तो आप जो है उसकी रिकॉर्डिंग पॉज कर पाएंगे, ठीक है। वहाँ पे फिर से 2 वन लेवल बटन आएंगे, एक होगा डन बटन और एक होगा टेम्पररी पॉज बटन, तो आप दोनों में से किसी पे भी क्लिक कर पाओगे, ठीक है। सो दोस्तों यही था ओवरव्यू ऑन रिंगटोन मेकर प्रो। तो आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, और आप अगर ऐसे इंटरेस्टिंग टेक ट्यूटोरियल्स चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू सो मच गाइस। If you like our videos, please subscribe our channel. For any help or question, call Aryan at +91972 691 0927. Email address techwithaaryan@gmail.com. Thanks.